अरे कुत्ते हमारे इलाके में कहा कर रहे हो? यार काहे को रहे हुए 4-15 न लेके बेटा चोड़ो हो रहा है। गैंग मेरी भी है, ठीक है ना। हेलो भाई, दिल्ली में लठबाज को 15 के साथ सारे कुत्ते ने लिया। अरे भाई अब का आर पार की लड़ाई बाजेगी, 15 न छोड़ेंगे ना, ठीक है ना भाई। अब की बार 15 न छोड़ेंगे ना, पिछली बार तो बच के निकल गए, अब की बार भाई उठा लेंगे घर तक। पूरे सबका दौरे व्हाट्सएप कर रहा हूँ, कुत्ते गैंग बना के तेरे भाई ने AK-47 ले लिया, पीतल भर दूंगा छाती में। अरे एम्बुलेंस तैयार करो, अब की बार महायुद्ध होएगा। 15 और कुत्ते इनको कुत्ते